ऑपरेटर गण कृपया ध्यान दें। आप जिस व्यक्ति से कंपटीशन करना चाह रहे हैं वो आपकी औकात के बाहर है। कृपया अपनी औकात में रहें। औकात में रहो, औकात में रहो, औकात में रहो, औकात में रहो। हम हैं यूपी 42 के बदनाम बादशाह राज किंग डीजे कनकपुर झगरौली अयोध्या वाले। औकात में रहो। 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 बढ़िया से बढ़िया बजने वाली गाड़ी भी मेरे सामने 2 कौड़ी हो जाती है। जब भी बजता है मेरा डीजे तो पब्लिक की छाती चौड़ी हो जाती है। लोग हमें प्यार से राज किंग डीजे कनकपुर झगरौली वाले कहते हैं। डायलॉग बजाने वालों, मेरी प्रथम चेतावनी सुनो। जो हमारे साथ हैं वो सबके बाप हैं। हम हैं राज किंग डीजे कनकपुर झगरौली वाले।